फर्स्ट शॉट में हमने देखा था कि कैसे वो बर्ड जो है वो केज के अंदर दिखने लगता है। इसके पीछे का फिजिक्स है परसिस्टेंस ऑफ विजन। इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब ये होता है बच्चों कि हमारे आंखें जो है वो किसी भी इमेज को 1/16 ऑफ अ सेकेंड तक परसिस्ट कर सकती है, रिटेन कर सकती है। तो अगर मैं इससे पहले कोई पिक्चर चेंज कर दूं तो मुझे पता ही नहीं चलेगा कि पिक्चर चेंज हो गया है, और इसीलिए मेरा दिमाग ऐसे सोचेगा कि वो एक कंटिन्यूड मोशन है। यही लॉजिक यूज होता है हमारी फिल्मों में, इसीलिए मूवीज को हम मोशन पिक्चर्स भी कहते हैं। क्यों? पिक्चर्स आर कमिंग इनटू मोशन। ऐसे ही मजेदार किस्सों के लिए देखते रहिए फिनिक्स एड्यू।